ॐ नमो भगवते वासुदेवाय, ॐ नमो भगवते गुरुदेवाय, ॐ नमो भगवते शिशुअनन्ताय। गुरुब्रह्मा गुरुविष्णु गुरुदेव महेश्वर, गुरु साक्षात् परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते, गोपेश गोपिका कांत राधाकांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी, वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिये। मुखं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरि, जत्कृपातमहं वन्दे परमानन्द माधवम्। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। हरे मुरारे मधुकैट भारे, गोविंद गोपाल मुकुंद सूरे। हरे मुरारे मधुकैट भारे, गोविंद गोपाल मुकुंद सूरे। जगेश नारायण कृष्ण विष्णु जगेश नारायण कृष्ण विष्णु निराश्रय मां जगदीश रक्ष। निराश्रय मां जगदीश रक्ष, निराश्रय मां जगदीश रक्ष। निराश्रय मां जगदीश रक्ष, निराश्रय मां जगदीश रक्ष। कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। मदीय प्राण इष्ट प्राण वल्लभ सर्व अवतार सार, कोटि मन्मथ मथित प्रातस्मरणीय मोर इष्टदेव भगवान क्षीर सही शिशुनंद प्रभु जगन्नाथ स्वरूप ये सेवक प्रणाम निवेदन करुच्ची। समस्त सद्गुरु मानंकु ए सेवक मो गुरुदेव विश्वप्रेमी बलियांग स्वरूप प्रणाम निवेदन करुच्ची। अगणित श्रोता मानंकु आपणंकर गोटे छोटिया पुओ भली ए सेवक प्रणाम निवेदन करुच्ची। आपण माने चिंता करुछंती आम घरे काही कळीगळ लागुची, आपण एथि पई चिंता करुछंती। हां चिंता तो करिबे, किंतु एपण चिंता करुछंती बोली भाबंतुनी जे के गुणीगारडी करि दिजी। से अंधविश्वास मन भितर को आणंतुनी कि आपण को के कोण कहि देला से कथा रे आपण वासी जानतुनी। शुभ शुभ सब भगवान पाखरे अछि, आमे भगवान को विश्वास करिबा, आमे गुरु को विश्वास करिबा, आमे अंधविश्वास करिबानी। अंधविश्वास कले आम परिवार भीतर अधिक विशृंखला आसीबो। आमे पूरा सेई जगतर नाथ जगन्नाथ कर माटी रे
ସେ ଓଡ଼ିଶାର ମାଟିରେ ଆମେ ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରିଛେ, ଯେଉଁ ମାଟିରେ ନିଜେ ଭଗବାନ ଜଗନ୍ନାଥ କୋଟି କୈବଲ୍ୟ ନାଥ ସିଏ ପରା ଅଛନ୍ତି, ଏବଂ ଅନନ୍ତ ସୁନ୍ଦର ଅଛନ୍ତି, କ୍ଷୀରାବ ଦିଶାଇ ଶିଶୁ ଅନନ୍ତ ଅଛନ୍ତି, ଯେଉଁଠି ମନ୍ଦିର ମାଳିନୀର ଓଡ଼ିଶା ତା ଭିତରେ ଥାଇକି ଆମେ ଯଦି ଅନ୍ଧବିଶ୍ୱାସ କରିବା ଠିକ ନୁହଁ। କିଏ କହିଦେବେ ଯେ ଏଭଳି କରିଦିଅ ଏଭଳି କରିଦିଅ, ଗ୍ରହ ନକ୍ଷତ୍ର ଅସନ୍ତୁଷ୍ଟ ଅଛନ୍ତି। ଯଦି ଆମେ ଯାହାଙ୍କ ଇଚ୍ଛାରେ ଗ୍ରହ ନକ୍ଷତ୍ର ମାନେ ଚଳାଚଳ ହୁଅନ୍ତି, ଯଦି ଆମେ ତାଙ୍କରି ପାଦ ତଳେ ଶରଣ ନେଇଯିବା, ସେଇଥିପାଇଁ ପ୍ରତି ଘରେ ଘରେ ଆଗରୁ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ଭାଗବତ ଟିକେ ପଢା ଯାଉଥିଲା। ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ଘରେ ବିଶୃଙ୍ଖଳା ହେଉଛି ନା, ଭାଗବତର ଦଶମ ସ୍କନ୍ଦ ପଢ଼ନ୍ତୁ, ଘରେ ବସିକି ଦଶମ ସ୍କନ୍ଦ ପଢ଼ନ୍ତୁ, ଦେଖିବେ ପରିବାର ଭିତରେ କେମିତି ଶାନ୍ତି ଆସିବ, ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନରେ ଶାନ୍ତି ଆସିଯିବ। ଆମେ କାହିଁକି ଶାସ୍ତ୍ର ପଢୁଛେ, ଆମେ କାହିଁକି ଗାଡି କିଣୁଛେ, କାହିଁକି ଜମି କିଣୁଛେ, ଏସବୁ କରିବାର କାରଣ କଣ? ମୁଖ୍ୟ କାରଣ ଦେଖିବ ଥିବ ଆମ ଜୀବନରେ କେମିତି ଶାନ୍ତି ଆସିବ। ଯଦି ଏତେ ସରଳରେ ଶାନ୍ତି ମିଳିବ, ଏତେ ସରଳରେ ଆମ ପରିବାର ଶୃଙ୍ଖଳା ଆସିବ, ତେବେ ଆମେ କାହିଁକି ପରିବାର ଭିତରେ ପ୍ରତିଦିନ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ଭାଗବତ ଟିକେ ନ ପଢିବା? ଆଉ ଗୋଟିଏ କଥା ମୋ ଗୁରୁଜନ ମାନେ ମୋ ମା ମାନେ ମନେ ରଖିଥିବେ, ସକାଳୁ ଉଠିବା ମାତ୍ରେ କେ ଜାଣିଥିବେ, ସକାଳୁ ଆପଣଙ୍କର ମନଟା ଯେଭଳି ରହିବ ନା, ଦିନ ସାରା ସେଭଳି ରହିବ। ତେଣୁକରି ଆମ ସକାଳୁ ଆମ ମନଟା କେମିତି ରଖିବା ଦରକାର? ଭଗବାନଙ୍କ ନାମାମୃତ ଗାଇ ଗାଇ ଆମ ମନଟାକୁ ପ୍ରେମ କରିଦେବା, ତାପରେ ଆମେ ଯୁଆଡ଼େ ଯିବା ଆମ ମନ ପୁରା ପ୍ରେମ ହବ, ମନ ପୁରା ଆନନ୍ଦ ହବ, ଭଗବାନଙ୍କ ନାମରେ ଆମ ନାମ ତଲ୍ଲୀନ ହୋଇଉଠିବ, ହସି ଉଠିବ। ଆମେ ଶ୍ରବଣ କରୁଥିଲେ ଗତ ଅଧ୍ୟାୟରେ ରାଜା ଯୁଧିଷ୍ଠିରଙ୍କ ପାଖରେ ଦି ଜଣ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି, ଜଣେ ଜମି ବିକିଛି ଏବଂ ଜଣେ ଜମି କିଣିଛି। ସେ ଜମି ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଘରଟିଏ ଥିଲା, ଏବଂ ସେ ଘରକୁ ଯେତେବେଳେ ସେ ଭାଙ୍ଗିଲେ, ଘରକୁ ଖୋଳିଲେ, ସେଠି ପୁଣି ନୂଆ ଘର ତିଆରି କରିବେ, ସେଠୁ ଗୋଟିଏ ସୁନାର ବସ୍ତୁ ବାହାରିଲା। ତ ରାଜା ଯୁଧିଷ୍ଠିରଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଗଲେ, କୋଉ ଭାଗବତରେ ଲେଖା ହେଇଛି ଶୂଦ୍ର, କୋଉ ଭାଗବତରେ ଲେଖା ହେଇଛି ବୈଶ୍ୟ, ସିଏ କଥା ଅଲିକା। ସେ ବୈଶ୍ୟ ହୁଅନ୍ତୁ କିମ୍ବା ଶୂଦ୍ର ହୁଅନ୍ତୁ, ଇଏ ବ୍ରାହ୍ମଣ ହୁଅନ୍ତୁ କିମ୍ବା ଯା ହୁଅନ୍ତୁ, ମଣିଷ ସମସ୍ତେ ଜାତି ଅନେକ ଅନେକ କହୁଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଜାତି ଅନେକ ନୁହଁ, ଜାତି ହଉଛି ଗୋଟିଏ ଜାତି, ଇଏ ହଉଛି ମଣିଷ ଜାତି, ଇଏ ହଉଛି ଗୋଟେ ମାନବିକତାର ଜାତି। ଆମେ କହିବା ଇଏ ହଉଛି ଛୋଟ ଜାତି, ସିଏ ହଉଛି ବଡ ଜାତି, ଆମେ ଜାତି ଭିତରେ ରହିବା? ଯେତେବେଳେ ଆମକୁ ଶୋଷ ଲାଗୁଥିବ, ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ମେଡିକାଲରେ ପଢିଥିବେ, ସେତେବେଳେ ଟିକେ ପାଣି ପାଇଁ ଚିତ୍କାର କରୁଥିବେ, କଣ ସେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ଆସିକି ଆପଣଙ୍କ ପୁଅ ଝିଅ କେହି ଆସିକି ଆପଣ ପାଣି ଦେବେ? ସେ ମେଡିକାଲରେ ଯିଏ ଥିବ ସେ ହିଁ ପାଣି ଦେବ, ସେ ହିଁ ସେବା କରିବ, ଯିଏ ଆପଣଙ୍କର ସେବା କରୁଛି, ଯିଏ ଆପଣଙ୍କୁ ନିଜର ବୋଲି ଭାବୁଛି, ଆପଣ ତାଙ୍କୁ ନିଜର ବୋଲି ଭାବିକି କୋଳେଇ ନିଅନ୍ତୁ। ଆମେ ଜାତି ଭେଦ ଭିତରେ ଯଦି ଯେଉଁ ସମୟରେ ଆଜିର ସମାଜରେ ମଙ୍ଗଳ ଗ୍ରହରେ ପହଞ୍ଚିଲେଣି, ଚନ୍ଦ୍ର ଗ୍ରହରେ ଯେଉଁଠି ପହଞ୍ଚିଲାଣି ବିଜ୍ଞାନ, ସେହି ସମୟରେ ଯଦି ଆମେ ଜାତିଭେଦର କଥା କହିବା ତାହେଲେ କଣ ହବ? ଯେତେବେଳେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମ ଭିତରେ ଗୋଟିଏ ସଂସ୍କାର ପ୍ରତିଷ୍ଠା ହେଇନି, ଆମ ଭିତରେ ମାନବିକତା ସୃଷ୍ଟି ହେଇନି, ଏଇ ଜାତିଭେଦକୁ ଧରି କେତେବେଳେ ଆମେ ଆଗକୁ ଯାଇପାରିବା ନାହିଁ। ଜାତିଭେଦ ସୃଷ୍ଟି ହେଇଥିଲା ଏକ ଶୃଙ୍ଖଳା ପାଇଁ, ଯିଏ ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଥିଲା ତାକୁ ସେଇ ଟାଇପ୍ରେ ନେଇଗଲା, କାହାକୁ ଶୂଦ୍ର କରିଦିଆଗଲା, ବୈଶ୍ୟ କରିଦିଆଗଲା, କାହାକୁ ବ୍ରାହ୍ମଣ କରିଦିଆଗଲା। କିନ୍ତୁ ଯଦି ଆମ ଭିତରେ ଯଦି ସେ ଭଗବତ ଚିନ୍ତନ ନ ରହିଲା, ପରୋପକାର ନ ରହିଲା, ଯଦି ଆମେ ଯଦି ଅନ୍ୟର ହିତ ପାଇଁ କିଛି ଚିନ୍ତା ନ କଲେ, ତେବେ ତ ମାନବିକତା ନଥିବ, ତାହେଲେ ଆମେ ଯେତେ ବଡ ହେଇଥିଲେ ଲାଭ କଣ ଅଛି? ଆପଣମାନେ ଭଲ ଭାବରେ ଜାଣିଛନ୍ତି
भारत वर्षरे अनेक राजा महाराज माने जन्म होइथिले जो माने आमकु मध्ये सिखै देई जाइछन्ति जे आमे केमिति होबा आमे केमिति मनुष्य होबा उचित। महाराष्ट्रर छत्रपति शिवाजी तांकर मां अल्प बयस होइथिले ई अल्प बयस रे से एक मंदिर को जाइथिले। मंदिर भितरे देखिले अनेक अळिया करचुनी एवं किछि लोक माने जे छाप पकोउचुनी जेतु से हिंदू धर्म रे नथिले जो माने अळिया करथिले से माने हिंसा परायण होई से हिंदू मंदिर उपरे छाप पकोउथुले। एई कथा से झियटी मनरे जाउनथला अल्प बयसर झियटी मनरे जाउनथला से अल्प बयसर झियटी आसी कि तांको मां पाखरे कहिला जी धरी कहला कहला देखिलो बो मु जो माने मंदिर को जाउची पूजा करिबा पई से मंदिर रे किछि आसी कि छाप पकोउचंती। मां एक कथा सुनिबा परे बापांकु कहले बापा सते बेले तांको सेही राज्य रो जने राजा के पाखरे चाकरी करथुले। बापा जते सुनिले वर्तमान तो जो शासन चली शासन भितर किछि कहि होनि कहि कि से आउ मध्ये किछि कहि नथिले। से छोट छुआ कौन कहुचि एमती कौन देखि दे छोट छुआर कथा गुरुत्व दिया जाए कि बेले बेले छोट छोट पिला माने एभली कथा को चिंतन करंती आपण माने मध्ये विश्वास करि परिबिनि तांको भितर ते दिव्य चिंतन रहिछि। अल्प वयस भितर छोट झियोटीर कथा को ना मां सुनिला ना बापा सुनिला किंतु ता मन भितर सेही कथा थाए हिंदुत्वर मंदिर को अवहेला करा जाउछि झियटी बड़ा ताको बागर करी दिया गला। स्वामी पाखरे जेते बेले से झियटी रहिला से कन्याटी रहिला तो स्वामी पाखरे सेही कथा कहिला ये भली काहे के होउछि कोन पई होउछि जेउति पई कि हिंदुत्वर मंदिर को अवहेला करा जाउछि एवं अंधविश्वास धीरे धीरे माड़ी जाउछि। स्वामी मध्य पत्नीर से कथा को गुरुत्व देलानी पत्नीर सौंदर्य को गुरुत्व देला पत्नी ठार प्रेम पाइबार गुरुत्व देला पत्नी को भल पाइबार गुरुत्व देला किंतु पत्नीर उद्देश्य को केतेबेले पूर्ण करिवा को चेष्टा कलानी। मो पत्नी ता को कथा कहूछि आम परिवार भितरे जदि समाज रे हित पाई जदि आम पत्नी किछि चिंता करूछि से तार कथा को गुरुत्व देबा उचित को अधिकार देबा उचित सेठी मध्य गुरुत्व केही देलेनी केही तांकर कथा को से झियंगर कथा को केही गुरुत्व देलेनी। से झियंगर भीतर एक सत संकल्प जागृत हैला कला मो कथा को मां रक्षा करी पालेनी बापा रक्षा करी पालेनी किबा मो कथा को मो स्वामी मध्य रक्षा करी पालेनी मो कथा को गुरुत्व देलेनी सेठु तांक भितरे एक जो संकल्प सृष्टि हेला से संकल्प द्वारा चिंता कले मो गर्भरु मो रक्तरु मु एभली एक छुआटिए जन्म देवी एवं ताको एभली संस्कार देवी से समाज भितरे थिबा अंधविश्वास को कुसंस्कार को जेबी दूरीभूत करि परिबो। छुआटी बड़ हेला जन्म देले छुआटी को उत्तम संस्कार देले एवं से जेउठ जाय कि युद्ध करंती सब राजा माने जो युद्ध करि सारंती अनेक राजा माने तांकर धन रत्न को आनिबा सहित तांकर सुंदर कन्या थिले किमा सुंदर पत्नी थिले तांकु नै आसंती किंतु ये जो राजा जेते बेले जहां को सहित युद्ध करंती से राजा से
युद्ध करके आसीबा बेले से गोटे कथा कहि दे के आसंती से सुंदर नारी को जते बेले से देखंती से कोंती आपण जदि एते सुंदर आपण को ठा यदि मु जन्म होई थान तले केडे सुंदर न होई जांती मु आपण को जने पुत्र बलि कहि कि निज को पुत्रवत भाविक प्रणाम करी त को आसंती सेठी अनेक राणी माने मध्ये आश्चर्य जेंदी एबोली आचरण को देखि कि सियाव के नतु सियो जने छत्रपति शिवाजी से बड़ी जने पुत्र को जन्म देबार उत्तराधिकारी आनिबार सहयोग रे जने थिले सम्मान पाइबार अधिकारी जने थिले मार जो सत संकल्प थिला सत चिंताधारा दिला से सत चिंताधारा तार पुत्र को प्रवेश करेला आजिरो नारी गण आजिरो मां माने आजिरो जीव माने आमे समस्ते ए कथा को चिंता करिवा दरकार ए की मां इन कली माए बे तरी ए पेठरो आपण माने उत्तम शिक्षा उत्तम शिष्टाचार सिखितिबे एवं सेई शिक्षा शिष्टाचार द्वारा ही नूतन दायद मान सेई शिक्षा देबे जेउ शिक्षा द्वारा केवल निज मां को नो अन्य नारी की अन्य झुक मध्य केवल से सम्मान दे परिबे सुरक्षा दे परिबे सेही वास्तव रे पुत्र जे अन्य नारी को सुरक्षा दे पारे सम्मान दे पारे आजि हस्तिनापुर रे आजि ताहाई हेची समस्ते पर नारी की शिक्षा संस्कार रे ऊर्ध्व पुरुचंती ता सहित समस्त नारी की सम्मान दउचंती एवं सेठु देखंतु युधिष्ठिर कहले दुई जण को जे जमी बिकी थिला एवं जमी के निदला कहले तमे जाओ 6 मास गड़ी गला 6 मास परे पूणी दुई जण आसी पहुंचली जे कोथिले ये तमसुना से तमसुना तांको भितरे टक्करा टकरी लागिला से कोजी ये मो सुना ये कोथिले ये मो सुना राजा युधिष्ठिर आश्चर्य गले रे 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 ये कोण इरे ये किछि दिन तळे ये माने कोथिले मो सुना ए मो सुना ए मो सुना कोथिले ये कोण आजि एही कथा कोजुनी ए भागवत धर्म कथा हे खंडई भव व्यथा गोविंद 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 मधुमरुचि मकरंद ये भागवत धर्म कथा हेरे खंडई भव व्यथा तापर से पूछंदी परम शास्त्र भागवत अभ्यास करुथि नित्य अभ्यास करिवो कोन प्रतिदिन ताको अभ्यास करिवो जेना प्रतिदिन श्रवण करजु ना ये भागवत कथा ये आमे भागवतंग पाखर बसिते जीवनर कथा भाव बढैबो परिवार भितरे हम जीवन चर्चा रे आपणंग भितरे मो भितरे हम परिवार भितरे स्वामी स्त्री भितरे पुओ झियो भितरे समस्तंग भितरे भाव बढैबो तेनु करी आमे कोन करिवो दरकार परम शास्त्र भागवत अभ्यास करु जीव नित्य गोविंद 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 मधुमरु मकरंद ये परम शास्त्र भागवत को आमु अभ्यास करबा को पड़िबो एवं जीवन को आमु को आगो करबा पाई पड़िबो राजा युधिष्ठिर जानी देली इरे ये तोर तोर बोली कहुतिले ये धन मोर नुह मु काई नेबी तो जमी को मु नेई दिली बोली खोली बारु ये मत मिलिला तणु कर ये तोर थिला मु तो जमी किनि दिल तो सुना किनि न दिली तणु कर ये तोर सुना थिला तु सीए कि दिन पर भाबी कोजी ये जमी किनि जे माने ये हुची मोर ये हुची कली युग रा प्रभाव ये हुची कली रा प्रभाव ये कली युग जते बेला आसी पहुंची जाय ना सेते बेला मनुष्य कम कुए सेते बेला तोर तोर बोली भाबे ना सेते बेला मोर मोर ये सु मोर मोर कहा कु देबा पाई से चेष्टा करे ना सब मोर बोली कहते सब से मोर बोली कह के ग्रहण करिने कहा कु देबा को प्रचेष्टा करे ना एई कथा जते बेले जानी देले ना पंचु पांडव
ସେତେବେଳେ ସେମାନେ ଚିନ୍ତା କରୁଛନ୍ତି, ଇଏ ଆଉ ଇଏ ଧରାଧାମରେ ଆମେ ଆଉ ରହିବା ଉଚିତ ନୁହଁ। ये पंच पांडवंग सहित द्रौपदी समस्ते चिंता कले कौन करिबा वर्तमान आउ ये राज्य रहिबानी कलीर आगमन समय आसी गलानी कौन करा जीव ये कलीर आगमन समय आमे कौन करिबा समस्त चिंता करुछन्ति। ए चिंतन करु करु सेमाने कौन कले ज्योतिष मानंकु पंडित मानंकु डकेले। डकेवार कारण कौन आमे आमर उत्तरदायद परिगित उत्तम संस्कार उत्तम शिक्षा दे जे से राज्य को ठीक भाबरे परिचालना करि पारिबो एवं ताकु आमे राज्य भार संपादना करिबा। मने मने चिंता कले ज्योतिष को डाकिले ज्योतिष तांकर देखिले गणना कले गंभीर भाव ज्योतिष पचार कौन है कि युधिष्ठिर पचार राजा युधिष्ठिर पचार कौन है ना बहुत बड़ चिंतार कथा चिंता आतुर कथा कौन है आप कहतु ये जो बालकर परीक्षितर जातक देखुचंदि कुंडलिनी देखुचंदी ये सर्प दंशन मृत्युवरण करिवो। युधिष्ठिर मन पूरा दुख हो गला। युधिष्ठिर मन से दिन दुख है मृत्यु पाई दुख है मरीजी बोली दुख है सर्प दंशन मरबाई दुख है कारण सर्प दंशन करिकी मरीबा द्वारा से मुक्ति हेई पारिबो नाही। राजा युधिष्ठिर चिंता करुछंती ये समय कहा को अपेक्षा करुनी भगवान को चिंतन करुछंती। राजा युधिष्ठिर भगवान को चिंतन करुछंती हे कृष्ण करुणा सिंधु दीन बंधु जगतपते तुम्हें कह मु कौन करिबी समय कहा को तो अपेक्षा करूनी आमे तांकरी नाम को स्मरण करिबा एवं तांकरी नाम को ही आमे गाइबा काहे कि ना आमो परिवार शिव आमो जीवन शिव आमो संसार शिव भजमन भजु थाए भागवत कथा तुने गाई मुने बोली करु थाए व्यथा तुने गाई मुने बोली करु थाए व्यथा भजमन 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 भजु थाए भागवत कथा तुने गाई मुने बोली करु थाए व्यथा तुने गाई मुने बोली करु थाए व्यथा तुने गाई मुने बोली करु थाए व्यथा तुने गाई मुने बोली करु थाए व्यथा। भावरे भावरे भागवता